नाजरीन, समुद्री तूफ़ान बाइपरजॉय अभी कराची से 230 किलोमीटर दूर है, लेकिन उससे पहले सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में मट्टी का तूफ़ान जारी है और ये तूफ़ान बहुत ही शदीद है। आप इन वीडियोज़ में देख सकते हैं कि किस कदर मट्टी उड़ रही है और लोगों के लिए ज़मीन पर पाँव रखना मुश्किल हो रहा है। बताया जा रहा है कि मट्टी के इस तूफ़ान में हवा की रफ्तार 120 किलोमीटर फ़ी घंटा है। इस वजह से ये तूफ़ान बहुत ही शदीद है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। आप लोग एहतियात कीजिए, घरों से मत निकलिए, खुसूसन अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए।